स्वागत है दोस्तों आपसे कई बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल। तो मेरे पास एक ये बहुत छोटा रूबिक क्यूब है। यह मेरे पास जो एक बड़ा रूबिक क्यूब है ये उससे काफ़ी छोटा भी है। आप देख सकते हैं, ये देखिए, यदि मैं इसके ऊपर रखूँ तो ये बहुत छोटा लग रहा है इसकी तुलना में, क्योंकि ये थोड़ा स्मूथ भी है और लेकिन ये थोड़ा सही तरीके से लग भी जाता है इसमें एल्गोरिथम। लेकिन ये थोड़ा मतलब पूरी तरह ये मैग्नेटिक क्यूब नहीं है ये, ठीक है। तो इसमें भी थोड़ा मुझे डिफ़िकल्ट लगता है, इसमें एल्गोरिथम्स लगाने में टाइम लगता है थोड़ा, ठीक है। तो देखते हैं, इसे सॉल्व करने में तो कर ज़्यादा समय नहीं लगता, कम से कम 1 मिनट 30 सेकंड्स के अंदर ये सॉल्व कर लेता हूँ मैं इसे। लेकिन आज देखते हैं कि मैं इसे इस वाले रूबिक क्यूब को कितनी देर में सॉल्व कर पाता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास बहुत छोटा रूबिक क्यूब है जिसमें इसके सारे मतलब साफ हो गए थे। मैंने इसमें हरे कलर की पेंटिंग करके उसके ऊपर टेप चिपका दिया था ताकि वो इसके कलर निकल ना पाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसमें। इसमें जो है जो एल्गोरिथम्स लगाना वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है, क्योंकि ये बहुत छोटा रूबिक क्यूब है। तो इसे सॉल्व करने में थोड़ी कठिनाई ज़रूर होगी। तो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। आप इसमें टाइमिंग ज़रूर देखिएगा मेरी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, 1 2 3 एंड स्टार्ट। तो देखा आपने कि इसमें ये इसके सारे पीसेस हैं वो काफ़ी मुझे लगता है इसे जमाने में कम से कम 2 या 3 मिनट जाएंगे इसको जमाने में, क्योंकि ये बहुत छोटा है और उस बड़े रूबिक क्यूब की तुलना में ये बहुत लेट सॉल्व होगा। यह मेरा सबसे पहला रूबिक क्यूब है जो मेरे पास था। इसी से मैं रूबिक क्यूब को जमाना सीखा था, वो भी बहुत कठिनाइयों से सीखा था मैं इसको जमाना, ठीक है। तो देख पा रहे होंगे कि आपको कैसे जमाने में कितना टाइम लग रहा है। अभी तो मेरी ये फर्स्ट लेयर भी कंप्लीट नहीं हो पाई इसमें। तो ये आप देखिए कि अब जाके मेरी ये फर्स्ट लेयर सॉल्व हो पाई है। अब सेकंड लेयर के मैं एच पीसेस को जमा रहा हूँ, ठीक है। तो एच पीसेस को जमाना काफ़ी डिफ़िकल्ट लग रहा है, क्योंकि इसमें एल्गोरिथम्स बहुत टाइट लग रही हैं।
ये इसमें टाइम बहुत लगा है अभी तक इसे सॉल्व करने में। तो अभी तो सिर्फ इसकी एच पीसेस को जमाना काफ़ी कठिन लग रहा है। अब ये येलो कर्नर्स के एच पीसेस को जमा रहा हूँ। इसमें एल्गोरिथम लगाना भी थोड़ा डिफ़िकल्ट लग रहा है। तो इसके अब बस ये कॉर्नर्स को इस एल्गोरिथम से बस अब जमाना ही है। और ये क्यूब को जमाने में काफ़ी कठिनाई हुई, और देख पा रहे होंगे क्योंकि ये बहुत छोटा है और थोड़ा इसके पीसेस भी टाइट नहीं रहे अब। तो आप देखिए फाइनली गाइस ये क्यूब सॉल्व हो गया। तो आप देख सकते हैं ये रेड कलर, ये ग्रीन, ये वाइट, ये ऑरेंज, ये ब्लू, ये येलो। तो यदि आपको ये वीडियो में ये क्यूब पसंद आए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए थे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय एंड टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।